राम राम भाइयों, क्या हाल चाल। क्या आपको भी सर्दी जुकाम बुखार बहुत जल्दी हो जाता है और आप बाहर की दवाइयां खा खा कर परेशान हो चुके हैं? उन दवाइयों के साइड इफेक्ट भी होते हैं। आज हम घर पर बैठे बैठे नेचुरल रेमेडी से अपना बुखार ठीक करेंगे, वो भी एक दिन में। आपने क्या करना है, तुलसी के 5-6 पत्ते ले लेने हैं, उसमें 4-5 काली मिर्च डाल लेनी है और उसमें थोड़े दाने आपने मिश्री के डाल लेने हैं। उसमें 1 चम्मच शहद डाल दीजिए और इसको आप सुबह शाम 2 टाइम पी लीजिए। आप देखिए कि आपका 1 या 2 दिन में ही बुखार बिल्कुल खत्म हो जाएगा। आपको अंग्रेजी दवाइयां या मेडिसिन खाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और अगर आपको ये रेमेडी अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक कर जरूर जाना। जय श्री राम।